वेलकम टू जादू जमुई चैनल। मैं विशाल पुष्ने आज जमुई में टाइटन आई प्लस में आए हुए हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कलेक्शन है घड़ियों का और चश्मे का फ्रेम्स का वो गजब औसम है। मैं दिखाना चाहूँ यहाँ पे बहुत सारा ब्रांड्स है और आप जैसे ऑनलाइन देखते हैं तो आपको तो पता ही नहीं चलता है ना कि वो पिक्चर कैसा है, लेकिन यहाँ पे आप टच और फील करके देख सकते हैं। और जब घड़ी लेना हो तो यहाँ से बेटर ऑप्शन नहीं मिलता है। और स्टोर मैनेजर हैं, उनसे बात करते हैं। सर, यहाँ पे इतना सारा ऑप्शन है, मतलब मज़ेदार है। हमको लगता है कि कितने सारे घड़ियों का कलेक्शन है। ये बहुत सारी घड़ियाँ यहाँ पे हैं सर। जेंट्स में देखेंगे, लेडीज़ में सारे घड़ियाँ यहाँ पे उपलब्ध है सर। अगर हम यहाँ से देखते हैं तो इधर देखिए सर, ये है हमारा टाइटन का क्लासिक। अच्छा, क्या है मतलब स्टार्टिंग रेंज क्या है? आप सर 1995 रुपये से टाइटन में स्टार्ट हो जाता है सर। अच्छा जी बिल्कुल सर। और उसके बाद फिर आप 30,000 40,000 कौन तक। कौन से ब्रांड हैं इस स्टोर में? मेरे पास है सर, टाइटन है, सोनाटा है, फास्ट्रेक है, ये सारे ब्रांड हैं। और लेडीज़ में स्पेशली सर वो जो देख रहे हैं रागा ब्रांड हमारे पास स्पेशली है। टाइटन का ही जो आता है? टाइटन का ही है सर, बिल्कुल। अच्छा, ये मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे कुछ दूसरे एसेसरीज भी हैं, सेंट परफ्यूम्स ये सब। बिल्कुल सर, ये हमारा स्किन का परफ्यूम आता है सर, जो कि बहुत ही अच्छा होता है। लाइट भी होता है, डीप और डार्क भी है। इसमें क्या है सर कि आपका मतलब ये देख रहे हैं, जैसे ये स्पेशली आता है टाइटन का स्किन का, ठीक है। ये कॉस्ट में भी कोई खास नहीं होता है, स्टार्ट मतलब 645 रुपये से स्टार्ट हो जाता है सर अच्छा, इसका। फ्रेम्स यहाँ पे बहुत अच्छा दिख रहा है। तो फ्रेम्स यहाँ पे कितने से स्टार्ट हो जाता है? यहाँ 699 रुपये से फ्रेम स्टार्ट है सर। और उसकी बात करें तो उसमें लेंसेज भी 749 रुपये से लेंस भी स्टार्ट है सर। जी सर। तो यहाँ पे जैसा कि मैं बोलूँगा इधर आने के लिए कि मैं देख रहा हूँ यहाँ पे, देखिए आप कुछ फ्रेम्स देखिए कि लगे हुए हैं। अब ये सब का प्राइस रेंज क्या है? मतलब कुछ ऑफर भी चल रहा है? जी बिल्कुल सर, ऑफ़र तो चल रहा है। जैसे अभी ऑफ़र चल रहा है प्रोग्रेसिव लेंस के साथ सर चल रहा है। फिर ये क्या है सर कि अगर कोई मेरे पास 2 लेंस लेते हैं तो सेकंड लेंस पर हम उनको 25% का ऑफ़ दे रहे हैं सर। ये स्पेशली है। दूसरा है क्या चीज़, अगर कोई 6,000 का शॉपिंग करता है तो उस पे हम 500 रुपये का डिस्काउंट देते हैं। और अगर 8,000 का करता है तो 10% तक हम डिस्काउंट करते हैं सर। ये और कोई ऑफर है जो आप बताना चाहेंगे? जी, अभी तो ऐसा कुछ ऑफ़र है नहीं जो उस पे। हाँ, ये वॉचेस में ऑफ़र है, अप टू 60% का ऑफ़ है स्मार्ट वॉचेस पे। 60% तक का ऑफर? बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। अच्छा, यहाँ पे आई टेस्ट क्लिनिक है। इसमें क्या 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 होता है इसके अंदर? सर यहाँ पे आई टेस्ट होता है सर, और फ्री आई टेस्ट होता है इसमें। अच्छा, मतलब जीरो एरर टेस्ट बोल सकते हैं इसको, कोई भी एरर इसमें नहीं आ सकता है मैं सर। दिखाना चाहूँगा कैमरामैन को अंदर कि यहाँ पे आई टेस्ट किया जाएगा, आपका कितना पावर है, क्या है, पूरा वो चेक करके कि दोनों आईज का। उसके बाद आपको उसके हिसाब से लेंस दिया जाएगा, चेकअप भी यहाँ हो जाएगा। जी बिल्कुल सर, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्ज उसका नहीं है। अच्छा, ऊपर में वॉचेस का भी सर्विस सेंटर है और फ्रेम्स का भी सारा का सर्विस सेंटर है। हाँ सर। और ऊपर में कुछ और कलेक्शन भी आप रखे हैं? हाँ सर, ऊपर में कलेक्शन मेरा टाइटन का फ्रेम है, रेवन है, वॉग है, फ्रेम है। और घड़ी में लेते हैं तो सर सोनाटा और फास्टेक का। अच्छा, इनके सर्विस सेंटर भी चलते हैं, एक बार ऊपर चल के देखते हैं क्या क्या है। तो देखिए ऊपर में आ गए, ऊपर भी बहुत सारा कलेक्शंस है। हमको लगता है फास्ट ट्रैक का कलेक्शन है और फ्रेम्स भी दिख रहे हैं यहाँ पे। ये सोनाटा का कलेक्शन है सर। अच्छा अच्छा, ये देखिए स्पोर्ट्स वाले जो लोग पसंद करते हैं उसका एक अलग सा कलेक्शन है यहाँ पे, है ना। तो चलिए पहले सर्विस सेंटर देखते हैं, वहाँ देखते हैं, क्योंकि ऑप्शंस तो बहुत मिल जाते हैं लेकिन जब कुछ खराबी आए तो बनवाने के लिए सर्विस सेंटर होना ज़रूरी है। देखिए जैसा यहाँ पे आप देख रहे हैं, देखिए। अच्छा, ये कौन क्या क्या है? ये हमारा चश्मे का सर्विस सेंटर है। यहाँ पे चश्मे का फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विस भी होता है सर। जी, मतलब अगर आपका चश्मा है और आप चाहते हैं कि मतलब कि कुछ आपका पहले का चश्मा है उसको कुछ रिपेयर कर दिया जाए। हाँ, किसी भी ब्रांड का हो सर, किसी भी ब्रांड का सर, किसी भी ब्रांड का चश्मा है यहाँ रिपेयर करा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। फ्री सही। ऑफ कॉस्ट सर, बिल्कुल सर। और ये क्या है? ये हमारा वॉच का सर्विस सेंटर है सर, घड़ी का। अच्छा और यहाँ पे हम हर एक तरह के घड़ी का सर्विस हो सकता है सर। अच्छा टाइटन ब्रांड का सर, अच्छा, सिर्फ टाइटन का? टाइटन, फास्टेक, सोनाटा। अच्छा, मतलब अगर किसी के पास कोई और ब्रांड, जैसे चश्मे में कोई और ब्रांड है तो चलेगा, लेकिन इसमें यही 3 ब्रांड चलेगा? जी सर। तो आपके पास देखिए यहाँ पे सर्विस सेंटर भी, आप आकर के फ्री सर्विस का भी फ़ायदा होगा। फ्री सर्विस भी है। और हमारे पास जो फिटर हैं वो भी ट्रेंड फिटर होते हैं। और अगर हम घड़ी के मतलब टेक्नीशियन की बात करें तो वो भी हमारे पास ट्रेंड टेक्नीशियन होते हैं। तो चलिए, आप भी अगर
कभी इस स्टोर आइए, यहाँ पे बाईपास रोड में मंजू चौहान क्लिनिक के बगल में है। आप कभी भी आकर के यहाँ पे देख सकते हैं। बहुत अच्छा कलेक्शन है यहाँ पे, सर्विस अच्छा है। और जो यहाँ पे अगर कस्टमर है तो ज़रूर कमेंट में बताइए कि क्या आपका ओपिनियन है। मैं अपनी रिपोर्ट को ख़त्म करता हूँ। मैं विशाल पुष्ने, जादू जम्मू से। थैंक यू।